दोस्तों इस गांव में एक बहुत ही रिच मैन आता है और गांव के सभी लोगों को एक बहुत ही खतरनाक चैलेंज देता है, जिसमें इनको इस बैट से बॉल को मारकर इन घूमते हुए हाथों से बचाकर यहाँ रखे इन बर्तनों को गिराना होता है। जो भी ऐसा कर लेगा उसे इनाम में एक न्यू सुपर बाइक दी जाएगी। फिर सुपर बाइक का नाम सुनकर गाँव के सभी लोग यहाँ इकट्ठा हो जाते हैं और एक एक करके आकर इस गेम को जीतने का ट्राई करते हैं, लेकिन कोई भी इन हाथों से बचाकर इन बर्तनों को गिरा नहीं पा रहा था। तभी एक गरीब आदमी आता है और कहता है, मैं तो गरीब हूँ, मेरे पास तो इतने पैसे भी नहीं है जिससे मैं अपने बेटे को ये बाइक दिला सकूं, इसलिए ये बाइक मुझे हर हाल में जीतनी ही होगी। आपको क्या लगता है ये गरीब आदमी इस गेम को जीत पाएगा या नहीं? लेकिन वो देखने से पहले अगर आप भी श्री खाटू श्याम बाबा के सच्चे भक्त हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में जय खाटू बाबा लिखकर जरूर जाना। और ये क्या दोस्तों, ये आदमी तो सच में इस गेम को जीत जाता है, मतलब गजब यार।